ଭୁଲ ଚିକିତ୍ସା ଯୋଗୁଁ ରାଉରକେଲା ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଯୁବତୀଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଅଭିଯୋଗ। ରାଜ୍ୟର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ କଂଗ୍ରେସ ଦଳ ପକ୍ଷରୁ 6 ଘଣ୍ଟିଆ ହର୍ତ୍ତା। ଆରଏସପି ସିପିପି ଏକ ବିଭାଗରେ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ମୁକାବିଲା ନିମନ୍ତେ ମକ୍ ଡ୍ରିଲ୍ ଆୟୋଜିତ। ବନ୍ଧମୁଣ୍ଡା ଶାଖା କାର୍ଯ୍ୟରେ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ରେଳବାଇ ମେନ୍ସ କଂଗ୍ରେସର ସ୍ଥାପନା ଦିବସ ପାଳିତ। ଚିକିତ୍ସାରେ ଅବହେଳା ଏବଂ ଭୁଲ ଚିକିତ୍ସା ଯୋଗୁଁ ରାଉରକେଲା ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଜଣେ ଯୁବତୀଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି। ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା କୁତ୍ରା ଥାନା ଅଞ୍ଚଳର ସରୋଜିନୀ ନାମକ ଜଣେ ଯୁବତୀ ରକ୍ତହୀନତା ରୋଗରେ ପୀଡ଼ିତ ହୋଇ କୁତ୍ରା ଡାକ୍ତରଖାନାରେ ଚିକିତ୍ସିତ ଥିଲେ। ସେଠାରେ ରକ୍ତ ଦେବାର ସୁବିଧା ନଥିବାରୁ ସରୋଜିନୀକୁ ତାଙ୍କ ପରିବାରବର୍ଗ ରାଉରକେଲା ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲରେ 11 ନଭେମ୍ବର ରାତିରେ ଭର୍ତ୍ତି କରିଥିଲେ। ଚିକିତ୍ସା ଚାଲିଥିବା ବେଳେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥା ଉନ୍ନତି ନ ଘଟିବାରୁ ତାଙ୍କୁ ରକ୍ତ ଦିଆଯାଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ରକ୍ତ ନେବା ପରେ ସେ ଆହୁରି ଅସୁସ୍ଥ ହୋଇପଡ଼ିଥିଲେ। ଯୁବତୀଙ୍କ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥା ଗୁରୁତର ହେବାରୁ ସରୋଜିନୀଙ୍କ ଭଉଣୀ ନର୍ସକୁ ଡାକିଥିଲେ, ମାତ୍ର ନର୍ସ ବହୁ ବିଳମ୍ବରେ ଆସିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି। ଚିକିତ୍ସିତ ଅବସ୍ଥାରେ ଗୁରୁବାର ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ସରୋଜିନୀଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିଲା। ତାଙ୍କ ଭଉଣୀଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଗ୍ରୁପ୍ର ରକ୍ତ ଦେବା କଥା ତାହା ନଦେଇ ଭିନ୍ନ ଗ୍ରୁପ୍ର ରକ୍ତ ଦିଆଯାଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ମୃତକ ସରୋଜିନୀଙ୍କ ପରିବାରବର୍ଗ। ଚିକିତ୍ସାରେ ଅବହେଳା ତଥା ଦାୟିତ୍ୱହୀନତା ବାବଦରେ ରାଉରକେଲା ସରକାରୀ ଡାକ୍ତରଖାନାର ଅଧୀକ୍ଷକଙ୍କ ଦୃଷ୍ଟି ଆକର୍ଷଣ କରାଯାଇଥିଲା। ଏକ 5 ଜଣିଆ ଡାକ୍ତରୀ ଟିମ୍ ଏହି ଘଟଣାର ତଦନ୍ତ କରି ରିପୋର୍ଟ ଦେବା ପରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆଯିବ ଅଧୀକ୍ଷକ କହିଛନ୍ତି। ଏହା ସହିତ ରାଉରକେଲା ସରକାରୀ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଚିକିତ୍ସାରେ ଅବହେଳା ଯୋଗୁଁ ମୃତ୍ୟୁ ସମ୍ପର୍କରେ ସରୋଜିନୀଙ୍କ ପରିବାର ପକ୍ଷରୁ ରଘୁନାଥପାଲି ଥାନାରେ ଏତଲା ଦିଆଯାଇଛି। ଅନ୍ୟପକ୍ଷରେ ରକ୍ତଭଣ୍ଡାର ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସୂଚନା ମୁତାବକ ରୋଗୀର ଆବଶ୍ୟକତା ଅନୁଯାୟୀ ରକ୍ତ ଦିଆଯାଇଛି। ସାର୍, ସେଇଟା ସିକ୍ଲିନ୍ ପେସେଣ୍ଟ, ତାକୁ ଯେବେ ବି ସିକ୍ଲିନ୍ ବାହାରେ ତାକୁ ବ୍ଲଡ଼୍ ଦିଆଯାଏ। ହେଲେ ଆମେ କୁତ୍ରାକୁ ନେଇଥିଲୁ, ତା ସିକ୍ଲିନ୍ ବାହାରିଲା ବଡି ପେନ୍ ହେଉଥିଲା ବୋଲି, କୁତ୍ରା ଟି ନେଇ ପାରିଲାନି, ତ ଆମେ ମାନେ ସେ କୁତ୍ରାରୁ ରେଫର୍ କରିକି RGH ମେଡ଼ିକାଲକୁ ପଠେଇଲେ। ତ ଏଇ ମେଡ଼ିକାଲକୁ ଆସିଲୁ, ତ ଆସିଲା ପରେ ବି ମାନେ ଆସିଲୁ କେବେ 10 ତାରିଖ ସେଇ 12 ବେଳକୁ, ମାନେ 12 ସିଆଡ଼େ ମାନେ 11 ତାରିଖ ହେଇଯିବ ସେଇଟା। ତ 11 ତାରିଖ ଦିନ ସେମିତି ପହଞ୍ଚିଲୁ, ଆସିଲା ବେଳକୁ ମାନେ ବ୍ଲଡ଼୍ ନଦେଇକି ଖାଲି ଗୋଟେ ମାନେ ଗୋଟେ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ଟା ଦେଲେ, ମାନେ ବଥାଟା କମିବ, କାହିଁକି ବଡ଼ି ପେନ୍ ବହୁତ ଜୋର ହେଉଥିଲା, ତ ବଡ଼ି ପେନ୍ କମିଲାନି। ତାପରେ ଆର ଦିନ ସକାଳ ହେଲା, ସକାଳେ ବି ଆଉ ଗୋଟେ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ଦେଲେ, ସେଥିରେ ବି ବଡ଼ି ପେନ୍ ମାନେ କମିଲାନି। ଡକ୍ଟର ବି କହିଲେ, ଚେକଅପ୍ କରିକି କହିଲେ କି ବ୍ଲଡ଼୍ ଲାଗିବ, ତାକୁ ବ୍ଲଡ଼୍ ଦିଅ ବୋଲି। ତାପରେ ବ୍ଲଡ଼୍ ଯେଉଁ ମାନେ ବ୍ଲଡ଼୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ନର୍ସରୁ ବ୍ଲଡ଼୍ କାଢ଼ିକି ଦେଲେ, ଆଉ ନେଇକି ମୁଁ ଆସିଲି ସେ ବ୍ଲଡ଼୍ ବ୍ୟାଙ୍କକୁ। ଆଉ ବ୍ଲଡ଼୍ ବ୍ୟାଙ୍କରେ କହିଲି, ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟା ଟାଇମ୍ ଦିଅ, ଆଉ ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଆସିକି ନେଇଯିବ, ବ୍ଲଡ଼୍ଟା ନେଇଯିବ। ତ ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟା ଗ୍ୟାପ୍ ରଖିଲେ, ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟା ପରେ ମୁଁ ଯାଇକି ମାନେ ବ୍ଲଡ଼୍ଟା ନେଇକି ଆସିଲି, ତ ବ୍ଲଡ଼୍ଟା ମାନେ ବି ପଜିଟିଭ୍ ହେଲା। କିନ୍ତୁ ମୋ ଭଉଣୀର ମାନେ ମୋ ନିଜ ଭଉଣୀର ଯେଉଁ ବଡ଼ ଭଉଣୀ, ତାର ବ୍ଲଡ଼୍ ଗ୍ରୁପ୍ଟା ହେଉଛି ଓ ପଜିଟିଭ୍, କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ବାହାରିଲା ବି ପଜିଟିଭ୍, ଆଉ ବି ପଜିଟିଭ୍ ମୋତେ ବ୍ଲଡ଼୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ତ ମୁଁ ଯାଇକି ସେ ଦେଇଦେଲି, ଦେଇଦେଲା ପରେ ସେ ନର୍ସ ମାନେ ଚଢ଼େଇଦେଲେ ସେ ବ୍ଲଡ଼୍କୁ। ତାପରେ ମୋର ତ ସରି, ମୋ ଦିଦିର ତ ଓ ପଜିଟିଭ୍ ଦିଆହେଇଛି ବି ପଜିଟିଭ୍, ତ ସେଇଟା ମ୍ୟାଚ୍ କଲାନି। ତାପରେ ସେଇଟା ରିଆକ୍ସନ୍ ହେଲା, ରିଆକ୍ସନ୍ ହେଇକି ମାନେ ସେ ଆହୁରି ଦୁର୍ବଳ ହେଇଗଲା, ଯେତେ ପେନ୍ ହେଉଥିଲା ତ ହେଉଥିଲା, ତାରୁ ଡବଲ୍ ପେନ୍ ହେଲା, ମାନେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କହିପାରିଲାନି, ଆହୁରି ଦୁର୍ବଳ ସେନ୍ସଲେସ୍ ଟାଇପ୍ର ହେଇଗଲା। ଆଉ ସେତେବେଳେ ନର୍ସକୁ ବି ଡାକିଲି କି ଏମିତି ଏମିତି ହେଉଛି, ଚାଲ ଟିକେ ଦେଖିବ ବୋଲି। ତ ସେ ତାର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା ସେଇ 3:30 ବେଳକୁ, ତାର ମାନେ ସିରିୟସ୍ ଟାଇପ୍ର ହେଇଯାଇଥିଲା। ହେଲେ ବି 3:30ରୁ ମାନେ ତାର ଡେଥ୍ ହେଇଛି 9 ବେଳକୁ, ସେତେବେଳକୁ ବି ମାନେ ଠିକ୍ରେ ଦେଖା ଦେଖି ଆଉ କେହି କଲେନି, ବହୁତ ଥର ଗଲି ଡାକିବା ପାଇଁ। ହେଲେ ତାର ଯେଉଁ ଓ ପଜିଟିଭ୍ ଥିଲା ବ୍ଲଡ଼୍ ଗ୍ରୁପ୍, ତ ତାକୁ ଦିଆହେଇଛି ବି ପଜିଟିଭ୍ ବ୍ଲଡ଼୍, ତ ସେଇଟା ରିଆକ୍ସନ୍ କ'ଣ କଲା, ତାକୁ ମାନେ ଝାଳ ଝାଳିଲେ ଦୁର୍ବଳ ହେଇଗଲା, କଥା ହେଇପାରିଲାନି, ଆଉ ତାଙ୍କର ପରିସ୍ରାରେ ବି ବ୍ଲଡ଼୍ ଗଲା। କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯାଇକି ମୁଁ ସେଇ ନର୍ସ ଦିଦିକୁ କହିଲି କି ଏମିତି ଏମିତି ହେଉଛି, ଚାଲ ଟିକେ ଦେଖିବ ବୋଲି। ହେଲେ ବି ସେମାନେ ଗଲେନି, ଆଉ ଲାଷ୍ଟକୁ ମାନେ ସେ କହିଲା କି ମୁଁ ମାନେ ନିଶ୍ୱାସ ନେଇପାରୁନି ବୋଲି। ସେତେବେଳେ ବି ମୁଁ ଯାଇକି 3 ଥର ଡାକିଲି, 3 ଥର ଡାକିଲା ବେଳକୁ ବି ମାନେ ନ ଯାଇକି ଖାଲି ସେ ଯେଉଁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ଟା ନେଇକି ଥୋଇଦେଲେ ସେଠି, ଆଉ ଲଗେଇକି ମାନେ ଡକ୍ଟର ମାନେ କହୁଛନ୍ତି କି ଆମର କିଛି ଭୁଲ ନାହିଁ ବୋଲି, ସେ ମାନେ ବ୍ଲଡ଼୍ ତ ଦିଆହେଇଥିଲା, ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ବି ଦିଆହେଇଥିଲା ବୋଲି, କିନ୍ତୁ ବ୍ଲଡ଼୍ଟା ଯେଉଁ ଓ ପଜିଟିଭ୍ ଦିଆ ହେବା କଥା ସେ ଜାଗାରେ ଦିଆହେଇଛି ବି ପଜିଟିଭ୍, ତ ଦିଆହେଲା। ସାର୍, ମୁଁ ତ ଏଇଟା ଚାହୁଁଛି କି ଯେଉଁଟା ଭୁଲ ବ୍ଲଡ଼୍ ଦିଆହେଲା ତାପରେ ବି କିଛି ଆକ୍ସନ୍ ନେବା କଥା, ସେଟା ଅଭିଯୋଗ ତ କରିଛନ୍ତି ମୁଁ ଜାଣିଛି। ବାକି ମୁଁ ଦେଖୁଥିଲି ବ୍ଲଡ଼୍ ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ଯାଇକିରି, ଯେ ବି ପଜିଟିଭ୍ ହିଁ ତାଙ୍କର ସାମ୍ପଲ୍ ଆସିଥିଲା, ବି ପଜିଟିଭ୍ ହିଁ ଦିଆହେଇଛି।
तांगर अभियोग जहाँ भी अच्छे आम आम डायरेक्टर निर्देश द्वारा आम कमिटी कर पांचजिया कमिटी डाक्तरी दल ए सुपरिटेडेंट रे डेप्यूटी सुपरिटेडेंट रे मेडिसिन स्पेशलिस्ट रे बीबीओ रे आज जन डाक्तर रे डाक्तरी दल द्वारा इन्वेस्टिगेशन करदी किसी दोष त्रुटि जे कर स्टाफ द्वारा हो दोषी को आम विहित कार्यानुषान ग्रहण कर पॉजिटिव रे जदि आमे बी दे दबा ताले तो पेशेंट एते समय रहिबो नै संगे संगे 5 10 मिनिट रिएक्शन हे कि से चली जइबो बाकी सिकलिंग क्राइसिस रे थिला पेशेंट हेई पारे डीजी लाइव जने मृत्युवरण करि पारि ने बी पॉजिटिव आ ओ पॉजिटिव ले से जोटा देखौ छै सेरा प्राइवेट नर्सिंग होम रो जदि बी थिबो ताको ओ पॉजिटिव देले किछ असुविधा नै ओटा होछि यूनिवर्सल डोनर आ बी टा बी को देहो जेहेतु सांपल आम देख वेरीफाए कर सारी कि बी सांपल आसाला बी ही जा पेसेंट टा को कहवा आम तथ्यहीन मान जिन बाकी प्राइवेट नर्सिंग होम जिन आम तो गवर्नमेंट रू से करें ब्लड जनित जदि ट्रांसफ्यूजन जनित जो किसी रिएक्शन होता एत समय धरिक पेसेंट के रो रिएक्शन है तो 10-15 मिनट चली जाए ना पेसेंट क्राइसिस रे बहुत समय रे सिकल क्राइसिस रे मृत्यु हुए कौन सी समय रे भी से मृत्यु हो किसी कह अवहेला कथा देखा तदंत चलो आम टीम करवहेला जी करेंगे कि तेल निश्चित भाव कार्यानुष्ठान ग्रहण कर कलाहांडी जिलार ममिता मेहर हत्या घटनारे मंत्री दिव्यशंकर मिश्रंकु मंत्रिमंडल बहिष्कार और गिरफ दावी में राज्य कांग्रेस पक्षरु हड़ताल प्रदर्शन दि जाएगी कांग्रेस पक्षरु होइतिबा एही हड़ताल प्रभाव रे जानवाहन चलाचल मोटामोटी स्वाभाविक थिले मध्य केतेक स्थान रे जनजीवन प्रभावित होइतिला पीसीसी सभापति निरंजन पटनायकंक आह्वान क्रमे बंद को शांतिपूर्ण भावे पालन करा जाइतिला गुरुवार राज्य उच्च न्यायालय पक्षरु कांग्रेस पक्षरु डाकरा दिया जाइतिबा बंद को बारण करा जाई निर्देश दिया जाइतिला एही बंद समय रे कोनोसी प्रकारर आईन श्रृंखला स्थिति सृष्टि न करिबा ओ बंद रे शामिल हेबा पई काहा को बाध्य न करिबा आदि पई उच्च न्यायालय पक्षरो निर्देश दिया जाइथिला एहा परे कांग्रेस पक्षरो डाकरा दिया जाइथिबा बंद को हड़ताल रे परिणत निमन्ते सूचना दिया जाइथिला राउरकेला सहर ओ आखपाख अंचल रे जिला कांग्रेस सभापति जॉर्ज तिर्की ओ महिला कांग्रेस रो जिला सभानेत्री निरुपमा बळियार सिंह प्रमुख नेतृत्व रे कांग्रेस नेता ओ कर्मी माने शांतिपूर्ण भाबे हड़ताल प्रदर्शन करथिले सेहिभली आईन श्रृंखला स्थिति बजाय रखा निमंते राउरकेला सहर रे 6 प्लाटून पुलिस फोर्स मुतयन करा जायतिला बंद शांतिपूर्ण थिबारु सहर रे साधारण जनजीवन मोटामोटी भाबे स्वाभाविक थिला विभिन्न दोकान बजार खोला रहिबा समेत जानवाहन चलाचल देखिबा को मिलिथिला मु निरुपमा बळियार सिंह महिला कांग्रेस रो सभापति देखंतु नवीन पटनायक सब कहते मु स्वच्छ निर्मल किंतु एठी नवीन पटनायक जो कहते स्वच्छ निर्मल ये नारी को जो प्रकार असम्मान करी को जो भाई भाव में पोड़ मारी दि जाऊँगी नारी को जो भाई भाव में बलात्कार कराऊटा कौन स्वच्छ निर्मल भाई देखा जनापड़ी कितु आज एटी कांग्रेस पीसीसी सभापति निरंजन पटनायक आह्वान क्रमे आज कोर्टर अर्डर को आम सम्मान दे आज आम 6 घंटा बंद डाकरा शांति श्रृंखला भाव में पालन करुच्छू किंतु एटी दिव्यशंकर मिश्र कौन पर इस्तफा देना से तुरंत इस्तफा दिंतु ये नवीन पटनायक आम कही रखा चाहूँ सीए घंट घोड़ी कौन पर रखुं सीए कौन से संप्रक्त अच्छा कितु आगामी दिन में जदि न्याय न मिले ममिता मेहर को तेल आगामी दिन में ये आंदोलन जोरसोर हो रही हाइकोर्ट अर्डर को आम सम्मान कर जो भले भाव में कितु धारणा प्रदर्शन चली जो भले भाव में माँ को सामान जो कहते नवीन पटनायक आज प्रहसन परिणत एवं जो दिव्यशंकर मिश्र मानवर तो कह भी नहीं जो भले भाव में संपुक्त अच्छा इमिडियट इस्तफा दिंतु ना बिल्कुल तदंत मानने फलाफल ठीक भाव हो पार नहीं लगे आम दाबी है इमिडियेटली इस्तफा दि करूँ ना आगामी दिन में भयंकर आंदोलन हम ताकि सरकार दायी हे सेहिभली सुंदरगढ़ जिलार बीरमित्रपुर स्थित विश्राज चौक ठारे कांग्रेस नेता और कर्मी माने एही हड़ताल रे सामिल होई कलाहांडी जिलार ममिता मेहर हत्या घटनारे मंत्री दिव्यशंकर मिश्रंकु मंत्रिमंडल बहिष्कार और गिरफ दाबी करा जायथिला ढेंकनाल रे कांग्रेस दल पक्षरु 6 घंटिया बंद डाकरा दिया जायथिला जिला कांग्रेस सभापति सरोज पटनायकंक नेतृत्व रे कांग्रेस कर्मी माने एक शोभायात्रा रे
बाजीचौक शहीद मीनारू बाहरी जिलापालों कार्यालय निकट में पहुंची सेठारे ममिता हत्याकांड में संपृक्त थिबा गृहमंत्री कैप्टेन दिव्यशंकर मिश्रों विरुद्ध अभियोग आनी तुरंत गिरफ करा दाबी करा शेषे मुख्यमंत्री और गृहमंत्री कुशपुतलिका दाह कर सका सका दुकान बजार परिवहन और कार्यालय गुड़िक सबुदिन भली खोला रही आईन श्रृंखला परिस्थिति दृष्टि सहर से चारि प्लाटून पुलिस फोर्स मुतयन होते A house of ladies garments, cosmetics and imitation jewelry. Fancy sari, lehenga, kurti, stitch and designing all ladies wear. Ladies fashion wear ka exclusive showroom. MS Boutique, shop number 28, Jagat Janni Market, Chain Raulkela. MS Boutique, shop number 28, Jagat Janni Market, Chain राउरकेला कॉन्टैक्ट नंबर 6371343096 एमएस बोटिक एमएस बोटिक एमएस बोटिक एमएस बोटिक यूनिक टीवीएस राउरकेला का एकमात्र लार्जेस्ट टीवीएस शोरूम टीवीएस की गाड़ियों में आपको चाहिए जो यूनिक टीवीएस में सब है वो अपाचे जुपिटर टॉर्क एक्सेल प्लस वगैरह वगैरह न्यू लॉन्च 125cc टीवीएस जुपिटर द बेस्ट सर्विस सेंटर एंड जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स ऑन रीजनेबल प्राइस और अब यूनिक टीवीएस में पाए बम्पर गिफ्ट कलेक्ट हेलमेट एंड 10 ग्राम सिल्वर कॉइन फ्री ऑफर का लाभ उठाए आज ही आए यूनिक टीवीएस नियर हॉकी चौक पानपोस बाईपास रोड राउरकेला फोन नंबर 8114372181 यूनिक टीवीएस यूनिक टीवीएस यूनिक टीवीएस यूनिक टीवीएस गजानन वैरायटी स्टोर ए हाउस ऑफ रेडीमेड गारमेंट टेक्सटाइल एंड साड़ीज जेंट्स लेडीज व किड्स का फैमिली फैशन स्टोर जेंट्स और लेडीज के रेडीमेड गारमेंट्स में आपको चाहिए जो गजानन वैरायटी स्टोर में सब है वो महिलाओं के लिए ब्राइडल साड़ी लहंगा सिल्क एंड फैंसी कॉटन संबलपुरी साड़ियां ही साड़ियां एवं सलवार सूट का लेटेस्ट कलेक्शन रेमोन सियाराम अरविंद जैसी प्रसिद्ध कंपनियों की सूटिंग शर्टिंग केलर लोमेन इंटेग्रिटी ड्यूक क्लासिक पोलो जॉकी आदि कंपनियों के मेंस वेयर लेडीज वियर बॉयज गर्ल्स एंड किड्स पार्टी वियर का सुपर कलेक्शन याद रखें हमारी कोई ब्रांच नहीं है ओनली एंड ओनली गजानन वैरायटी स्टोर पावर हाउस रोड राउरकेला मोबाइल नंबर 9437043135 यूनिक मोटर कॉर्पोरेशन टीवीएस पानपोश का बम्पर पूजा धमाका पूजा धमाका टीवीएस पेट प्लस और टीवीएस जेस्ट 0% रेट ऑफ इंटरेस्ट अपाची 164V लो रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.99 अपाची 164V कैशबैक रुपीस 2500 अपाची 204V कैशबैक रुपीस 4000 एक्सेल 100 HD ITS लो EMI ओनली रुपीस 49 per day जुपिटर लो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.99 TVS क्रेडिट फाइनेंस की सुविधा भी आपको दी जा रही है पूजा धमाके का लाभ उठाएं आज ही आए यूनिक मोटर कॉर्पोरेशन टीवीएस शोरूम त्रिदेव होटल के पास पानपोश फोन नंबर 8114372181
वर्ष दुर्गा पूजा ने उत्सव भी हवा आर फैशन भी हवा। ई पूजा रे धमाका मचावा के वी मार्ट आर थरे आनी वर्ष आपुर मान पूजा ने उत्सव भी हवा डिजाइन फैशन भी हवा कलेक्शन। ई पूजा रे संगे संगे धमाका मचावा के वी मार्ट 25 थरे आनी जे शॉपिंग करी पाउन कर बजार रे टंका रे गुटी बेस्ट डिजाइन रे ड्रेसेस पिलो कवर कलेक्शन मात्र 19 संगे राउरकेला रे टीवीएस रा एकमात्र विशालतम शोरूम टीवीएस गाड़ी रे आपन को दरकार जहा यूनिक टीवीएस रे मिले तहा अपाचे जुपिटर टॉर्क एक्सेल प्लस एकदम नुआ टीवीएस 125 सीसी जुपिटर गाड़ी यूनिक टीवीएस रे सर्विस करिवा पाई एवं जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स उचित दाम रे उपलब्ध। वर्तमान यूनिक टीवीएस रे गोटीए हेलमेट एवं 10 ग्राम रूपा सिक्का संपूर्ण मागणा उपहार। आज ही आसंतु यूनिक टीवीएस हॉकी छक निकटस्थ पानपोस बाईपास रोड राउरकेला। फोन नंबर 8114372181। यूनिक टीवीएस यूनिक टीवीएस। सोना दिलों को करीब लाता है। सोना ही पीढ़ियों को जोड़ता है। सोना ही नए रिश्तों को समेटता है। सोना ही रिश्तों के धागे को मजबूत करता है। सोना रिश्तों को जोड़ता है। सोना ही लम्हों को रोशन करता है। ज्वेलर्स ऑफ जनरेशन जय हिंद एंड सन्स ज्वेलर्स मेन रोड राउरकेला। राउरकेला इस्पात कारखाना रो कैप्टिव पावर प्लांट एक अंतर्गत मीडियम प्रेस रो बॉयलर थारे गैस लीकेज अथवा अग्निकाण्ड जनित जेकोनोसी संभाव्य विपर्ययर मुकाबिला पई प्रस्तुति को अधिक सुदृढ़ करिबा उद्देश्य रे नवंबर 11 तारिख रे एक मॉक ड्रिल अनुष्ठित होइथिला। आरएसपी रो ऑनसाइट विपर्यय प्रबंधन व्यवस्था एवं एथि सहित जड़ित कर्मचारी को कार्य निपुणतार आकलन निमन्ते एही कार्यक्रम अनुष्ठित होइथिला। जेकोनोसी संभाव्य विपदर निपुण मुकाबिला निमन्ते कारखानार विभिन्न संवेदनशील अंचल रे विभिन्न समय रे एभली मॉक अग्नि और सुरक्षा मॉक ड्रिल अनुष्ठित होउछि। राउरकेला सहर रे रेल अंचल भाबे परिचित बंधमुंडा ठारे थिबा शाखा कार्यालय रे दक्षिण पूर्व रेलबाई मेन्स कांग्रेस रो 66वां स्थापना दिवस पालित होइ जाइछि। एही अवसर रे केक कटा जाय संगठन रो कर्मकर्ता और सदस्य माने परस्पर को शुभेच्छा जणाइथिले। एथिरे देवाशीष पति भी एस राव त्रिलोचन पंडा ओ पी बाजपेयी टी पी गुप्ता ओ पी मदन कुमार प्रमुख जोग देथिले। एही कार्यक्रम रे दक्षिण पूर्व रेलबाई मेन्स कांग्रेस रो बंधमुंडा एक ओ दुई शाखार संपादक ओ अन्य कर्मकर्ता एवं सदस्य माने सामिल होइथिले। सूचना मुताबक दक्षिण पूर्व रेलबाई मेन्स कांग्रेस हेउछि रेलबाई रे कार्यरत विभिन्न वर्गर कर्मचारी माने सदस्य रहिछन्ती। एही समस्त वर्गर कर्मचारी मानंक संपर्कित विभिन्न प्रसंगरे मेन्स कांग्रेस संगठन पक्षर विभिन्न पदक्षेप ग्रहण करा जाय था। मेरा नाम श्री देवाशीष पति है। मैं एसीआरएमसी साउथ ईस्टर्न रेलवे मेन्स कांग्रेस बंडमुंडा ब्रांच 1 का ब्रांच सेक्रेटरी। आज हम लोगों ने अपना ब्रांच का ब्रांच एसीआरएमसी जो है साउथ ईस्टर्न रेलवे मेन्स कांग्रेस का 67th फाउंडेशन डे मनाया है और ये हम लोगों का 12 नवंबर 1955 को हम लोगों ने एसीआरएमसी का नींव रखा गया था।
एसीआरएमसी साउथ ईस्टर्न रेलवे का एकमात्र मान्यता प्राप्त यूनियन है और हम लोगों का एनएफआर का असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी श्री एसआर मिश्रा जी और एक्टिंग जनरल सेक्रेटरी श्री शशि रंजन मिश्रा जी का अगुवाई में एसीआरएमसी बहुत माने स्टाफ का वेलफेयर के लिए हमेशा लगा हुआ है। हम लोगों का लक्ष्य है कि जैसे भी स्टाफ का अपना हक हम लोगों को दिलाएं और उसमें हम लोग हमेशा प्रयत्न रहते हैं हमेशा, और इसी के साथ हम अपना ये करते हैं।